प्रिय बच्चों, पूर्व प्रेषित वीडियो नोट्स हिंदी व्याकरण के अंतर्गत शब्द विचार में शब्द और शब्दों के भेद के अंतर्गत शब्दों के भेद के अंतर्गत अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद, सार्थक और निरर्थक हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। आज प्रयोग के आधार पर वाक्य के शब्द के भेद पढ़ेंगे। प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो भेद होते हैं, विकारी, अविकारी। विकारी शब्द वाक्यों के में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों में यदि कोई विकार या परिवर्तन आता है तो उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। विकारी शब्द चार भागों में बांटा गया है: संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। अविकारी शब्द वाक्यों में प्रयोग किए जाने वाले जिन शब्दों में कोई विकार अर्थात कोई परिवर्तन नहीं होता है उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। अविकारी शब्दों को चार भागों में बांटा गया है: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। ये तो हुआ प्रयोग के आधार पर वाक्य शब्द के भेद। अब व्युत्पत्ति के आधार पर शब्द के भेद पढ़ेंगे। व्युत्पत्ति अर्थात रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद किए गए हैं: रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द जिन शब्दों के खंड न किए जा सके और यदि खंड कर भी दिए जाएं तो उनका कोई अर्थ न निकले, वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ये शब्द अपने मूल रूप में वर्षों से एक ही अर्थ देते हैं, जैसे घर, घ प्लस र। न घ का कोई अर्थ होता है न र का कोई अलग से अर्थ है। इसी प्रकार मोर, न मो का कोई अर्थ है न र का कोई अर्थ है। दूसरा है यौगिक शब्द। जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों अथवा शब्दांशों के मेल से बने हों वे यौगिक शब्द कहलाते हैं। इनके शब्द खंड सार्थक होते हैं, यानी इनका सब दो खंड करने पर भी दोनों खंडों का अर्थ होता है। जैसे देशभक्ति, देश और भक्ति, देश का भी अर्थ है और भक्ति का भी अर्थ है। इसी प्रकार देवालय, देव का भी अर्थ होता है और देवालय का भी अर्थ है। तीसरा है योग रूढ़ शब्द। जो शब्द यौगिक होने पर भी किसी सामान्य अर्थ को प्रकट न करके रूढ़ के समान किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं वे योग रूढ़ कहलाते हैं। जैसे पंकज, पंक प्लस ज, कमल, संसद, सम प्लस सद, संसद। चौथा है उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद। उत्पत्ति से तात्पर्य है उद्गम या जन्म या स्रोत। इसको स्रोत के आधार पर भी कहा जाता है। इस आधार पर शब्दों के चार भेद होते हैं: तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। इनके बारे में हम लोग आगे के वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।